इस प्यारे से कुत्ते के बच्चे को एक आदमी ने अपनी शर्ट में छुपा लिया। कुत्ते की माँ ने यह देखा तो वह जोर जोर से भौंकने लगी ताकि वह मालिक को बता सके। दुकान के मालिक ने सोचा कि कुत्ता ग्राहकों पर हमला करता है और कुत्ते की माँ को एक तरफ खींच लिया। उस आदमी ने कुत्ते के बच्चे को पिंजरे में बंद कर दिया। कुत्ते की माँ देखती रह गई। जब कार चली गई तभी एक ग्राहक ने दरवाजा खोला। दरवाजा खुलते ही कुत्ते की माँ जल्दी से वहाँ से भाग गई। वह अपने बच्चे को बचाने के लिए सड़क पर जोर से भागी और कार से टकराने ही वाली थी। तभी समझदार कुत्ते की माँ ने जल्दी से शॉर्टकट रास्ता चुना और कार को पकड़ लिया। वह बिना डरे कूद गई और कार के पीछे झूल गई। उसके पैर फिसलने लगे थे। बहुत संघर्ष करने के बाद अंत में वह कार में चढ़ गई। भले ही कुत्ते की माँ को उसका बच्चा मिल गया, लेकिन लोहे का पिंजरा नहीं खुला। उसने बच्चे को शांत किया। वे छोटे कुत्ते को लेकर चले गए। कुत्ते की माँ भी उनके पीछे पीछे गई और घर में घुस गई। कुत्ते की माँ ने देखा कि आदमी पानी गर्म कर रहा है। कुत्ते की माँ को लगा कि बच्चा खाया जाएगा। उसने तुरंत भौंकना शुरू किया, पर आदमियों को डर नहीं था और उन्होंने कुत्ते से कहा कि वे उसे भी खाएंगे। कुत्ते की माँ ने एक मूल्यवान हीरा निगल लिया। आदमी यह देखकर डर गए और तुरंत छोटे कुत्ते को माँ के पास लौटा दिया।